तो कसाच्या बहिणी तर राम राम, मैं तुम्हारा निमाड़ी ब्लॉगर। तो आज हम आया था ढूंढाईचा, बेंगलोर से गाड़ी भरकर हम आया था ढूंढाईचा। तो अपनी गाड़ी खाली हुई थी, यहाँ से गाड़ी खाली हुई का कहीं मालूम है वो कहाँ भरा देखा। देखो तुमका अपनी गाड़ी कौन, ये अपनी गाड़ी, ये हुई थी अपनी गाड़ी खाली। अभी क्रेन की मदद से अपनी गाड़ी खाली कर रहा। ये अब कहाँ जाएगा भरने, ये तुमका नेक्स्ट ब्लॉग में बताएंगा।